welcome to my bird farm Hidden Happiness and welcome to my bird channel Hidden Happiness। और फ्रेंड आज आपको बताएंगे कि जो हमारा लव बर्ड है, अफ्रीकन लव बर्ड, जिसका ऑलरेडी इसके एक पेरेंट्स ने बच्चे निकाल दिए थे। ये बड़े हो गए, बच्चे सेल्फ फीडिंग हो गए और फिर से उसने अंडे रख दिए थे और अभी बच्चे निकाले, कितने बच्चे निकाले और कितने अंडे रखे थे वो हम आपको बताएंगे। और जो हमारे दूसरे जो वो मेल के लिए फीमेल लाए थे, उसने भी अच्छी बॉन्डिंग और पेयरिंग कर दी है, तो उसको भी हम प्रोवाइड करेंगे नेक्स्ट वीक तक। उसको भी हम एक अच्छी थोड़ा एक केज में, अलग से सेपरेट केज में उसको भी हम प्रोवाइड कर देंगे, नेस्टिंग और नेस्टिंग किट पूरा। तो चलो हम अभी बता रहे हैं आपको कि क्या हमारा ब्रीडिंग प्रोग्रेस है अफ्रीकन लव बर्ड के अंदर। तो ये हमारा हमने पहले ये जो बच्चे थे, इसके पेरेंट्स इधर ही है। और हमने इनको पहले जब छोटे थे, करीबन 10 दिन के थे, उससे भी छोटे थे, तो हमने इनको हैंड फीडिंग पे ले लिया था ये बच्चे को। और E20 का जो आपको हमने बताया था, उसका वीडियो भी हम फिर से डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, तो वहाँ भी जाकर इसका वीडियो दे सकते हो कैसे हमने इसको हैंड फीडिंग कराते और कैसे इस में बड़ा किया। और फ्रेंड्स ये जो है तो इसका भी हमने आपको बीच में बताया था कि इसकी फीमेल मर गई थी, तो हमने इसके लिए एक फीमेल एक और लेकर आए हैं। अब इनका बॉन्डिंग भी थोड़ा बहुत ही अच्छा हो गया है, तो हम इसको भी 1-2 हफ्ते के बाद या नेक्स्ट वीक तक इसको भी हम लोग नेस्टिंग थोड़ा बता देंगे। तो चलो अब हमारा जो लव बर्ड का जो केज है उसके अंदर जाकर बताते हैं हम आपको कि क्या ब्रीडिंग प्रोग्रेस हुआ है और कितने अंडे रखे थे और कितने बच्चे निकले, वो हम आपको बताते हैं। और पर ज़्यादा हम लोग इसको डिस्टर्ब नहीं करेंगे क्योंकि अभी बच्चे निकले हुए, इसलिए ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करेंगे। क्योंकि मेल बाहर है और फीमेल अंदर बैठी हुई उसके बच्चों के साथ, तो हम लोग पहले फीमेल को यहाँ से अंदर से निकाल देंगे। और फीमेल भी निकल गई है। और फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हो कि कितने 1 2 3 4 5 अंडे हैं और एक बच्चा भी निकला हुआ है उसके अंदर, और दूसरे भी निकलने जा रहे हैं। 1-2 दिन में दूसरे भी निकलेंगे, तो थोड़े दिन के बाद दूसरे भी बच्चे निकल जाएंगे। वीडियो यहाँ पर ही पूरा कर रहे हैं क्योंकि हम लोग ज़्यादा ये पेरेंट्स को डिस्टर्ब नहीं करेंगे, क्योंकि ये इसके बच्चे को फीडिंग कराएगी, इसलिए हम लोग इसको ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करेंगे। यहीं ये वीडियो को पूरा एंड कर रहे हैं। तो प्लीज़ हो सके तो जितना हो सके उतना हमारा वीडियो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, दूसरे को भी बोलो कि सब्सक्राइब करें। थैंक यू फ्रेंड्स। हमारे फार्म की पहली ब्रीड है लव बर्ड की, है ना। एक्चुअली दूसरी ब्रीड है, पर हैंड फीडिंग कराना जो बढ़ेगी बच्चे की पहली ब्रीड है। और ये दोनों मेल फीमेल हैं। हम लोग इनको थोड़े दिन के बाद DNA टेस्टिंग के लिए भी भेज देंगे, और DNA टेस्टिंग के लिए भेजेंगे तो कैसा क्या प्रोसेस रहता है वो भी हम आपको बताएंगे कैसे करते हैं।